નમસ્કાર મિત્રો સ્વાગત છે આપ સર્વનું તમારી પોતાની યુટ્યુબ ચેનલ વિદ્યાશાળામાં ધોરણ સાત અને હિન્દી વિષયની જે પ્રશ્ન બેંક એટલે કે એકમ કસોટી તારીખ ચાર એક બે હજાર પચીસના રોજ લેવાની છે તેમના સંપૂર્ણ સોલ્યુશનના એટલે કે મોડલ પેપરના સંપૂર્ણ સોલ્યુશનનો વિડીયો આ પ્રશ્નપત્ર આ વિડીયોમાં જોઈશું જોઈએ પ્રશ્ન નંબર એક निम्नलिखित प्रत्येक प्रश्न के उत्तर के लिए दिए गए विकल्पों में से सही विकल्प चुनिए। है जीवन में उन्नति करने के लिए आवश्यक शिक्षा। नंबर न्यू इंग्लिश हाई स्कूल कहाँ है पुणे में नंबर तरन हजरत अली को क्या कहलाना पसंद न था हरामखोर। नंबर चार देवताओं के गुरु कौन है बृहस्पति

तारा बनूगी खाली जगह बनूगी सहारा नंबर लिखूगी मैं खाली जगह करूंगी मेहनत नंबर हजरत अली राज के खाल जगह की छाज करने गए खजाने। नंबर चार पक्षी चहचहाते हुए अपने खाली जगह की ओर जा रहे थे नीड। नंबर पांच बातचीत करते करते बात खाली जगह पर जा पहुंची बेटो प्रश्न नंबर तरह मुहावरे का अर्थ दीजिए जमना गुण पांच नंबर एक तारा बनना श्रेष्ठ बनना स्विकास करना नंबर बे दंग रह जाना चकित रह जाना नंबर तर मन होना इच्छा होना नंबर चार बराबरी करना मुकाबला करना नंबर पांच गोद का हीरा प्यारा बेटा प्रश्न नंबर चार सही वाक्यांश चुनकर पूरा वाक्य फिर से लिखिए जब गुण गुणपात नंबर एक गगन पे चमके चंदा मैं धरती पर चमकूंगी नंबर बी तितली बनूगी में हवा को चूमूगी नंबर बे छोटा बच्चा सामने से आ रही मोटर से बिल्कुल बेखबर था नंबर चार हजरत अली राज के खजाने की छाज करने गए नंबर पाँच पहली स्त्री ने अपने बेटे को लाखों में एक कहा क्योंकि लोग उसके गीत बड़े चाव से सुनते थे प्रश्न नंबर पाँच निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखिए नंबर एक बेटी तारा बनकर क्या करेगी बेटी तारा बनकर दूसरों को सहारा देंगी नंबर बे बेटी किस लिए मेहनत करेगी बेटी अपने पैरों पर खड़े होने के लिए मेहनत करेगी नंबर त्रन हजरत अली कैसे शासक थे हजरत अली बहुत ही प्रामाणिक शासक थे नंबर चार दूसरी स्त्री ने अपने बेटे को क्या बताया दूसरी स्त्री ने अपने बेटे को आधुनिक युग का भीम बताया नंबर पाँच वृद्ध महिला ने सच्चा हीरा कैसे बताया वृद्ध महिला ने चौथी स्त्री के बेटे को सच्चा हीरा बताया તો વિદ્યાર્થી મિત્રો ફરી આપણે મળીશું જે બીજા વિષયની નવી એકમ કસોટીના મોડલ પેપરના સંપૂર્ણ સોલ્યુશન સાથે એટલે કે બીજા ધોરણના તો વિદ્યાર્થી મિત્રો આ વડ લિંક તમે તમારા મિત્રો દોસ્તોને પણ જરૂરથી શેર કરજો જેથી તે લોકોને પણ આ સોલ્યુશનનો લાભ મળી રહે